So, hi everybody, and this is going to be very interesting session on backward design. For those of you who are so much into curriculum design, who want to take up curriculum design as your project, for them this session is going to help a lot. And Jafar is my classmate from TIFF time, and he has been practicing curriculum design since long. He had been a Teach for India fellow, then he is working at Avsara Academy in Pune. It's a very famous school in Pune. So currently he works on managing extracurricular activities, and he was also a maths teacher where he designed maths curriculum for Avsara Academy, right, Jafar? Thank you, Sharuli. Yeah, so you can start. I'm here to help you out. And I will go on mute now. You can start and take this forward. Sure. Okay. Yeah. So, hi everyone. As Sharuli like mentioned, and she covered almost all of my background, so I don't have to like do that. But just a small thing I would say about backward design. Backward design is little bit sophisticated and complicated in understanding and implementing in whatever you are planning. So it comes with a lot of experience, first of all. And for me also, the journey has been a lot of learning plus double of unlearning. So when I used to plan in Teach for India, I got some like a support. Support which from program manager, who again like would support about design, backward design, again and after, and we had like 11 fellows. But when I came to Avsara Academy, I had a very small team, like three people and one head of department. And he has practiced backward design for 15 years. And that was the reason I could test backward design for different grades, different secondary grades of for maths education, and could modify lot of things in my practice of backward design. So I have placed few of the notions around backward design in this presentation. They are my own learning or unlearning which helped me trade through math education. You can it you may able to understand it, you might not be able to understand it, so don't worry. Just try to collect all the stuff which you feel are very much connected to your pedagogy or your teaching. Moving ahead. So before we move on and understand backward design, I would want to ask, what is planning? How do I plan? And why do I plan? If any of the person from the participants could answer this in your own language, there's no boundaries of perfect answers. Anyone would want to try? Aditya, Amruta, Lily, Pallavi, Pragya, Shreya, Siddhi. Could you repeat the question? Yeah, my question is, before we move on, if you could define these questions, like what is planning, how do I plan, why do I plan, in your own words. Amrita, can you see the screen? Planning is making arrangements for what you want to happen and making provisions for what you can what can go wrong. Okay, Jovi. Yeah, planning could be a way of preparing for the future. Great. Sure. So all our notions of planning and everything, like they're pretty much very similar to what we will be learning about planning. I mean, we plan to make things successful. I mean, that's what is a simple
understanding of planning. So what are we covering this session? You will have common understanding of backward design. What is it? And you will be understanding some established notions about planning using backward design and how we can plan anything using backward design. Yeah. So before we move on, let's have a common understanding of the terms which we use in backward planning. Plan, like you all said, like a plan is a roadmap to a goal. We all, like teachers, have like a final outcomes or skills or knowledge which we want to see in our students. We want our students to be able to use those skills, use those knowledge. And a plan is basically a roadmap to a goal. An effective plan again has a very determined milestones. When I say when it says predetermined, so you have planned the milestone, you have planned the single day classroom objective beforehand, and they are very clear to you and they help you in making progress. If you understand just a backward design, I picked up this definition from one of the website. This has been again. So in simple words, the educators use this design of backward planning to create more preciseness with what they are going to teach. There can be different kind of planning. Many teachers, you might have heard, they say that you can go into the classroom and you can teach anything. I mean, that's pretty much the way, like you're going to see the storm, but you're not prepared well enough. You don't know how to swim. You don't have proper boat. You don't have life jackets. But backward design is basically planning to the extent where you know most of the things which will happen in the classroom as per your plan, and it will, the smaller days of implementation of classes will eventually add up to the bigger plan of your unit. So suppose you have designed a unit, a month long plan, and each day gets linked with each other, and each day learning connects with each other and gives you desired and bigger outcomes among the students. Again, learning standards. This is learning standards. They are there for anything you teach. Teaching maths, you have some pre-decided goals set by either government or boards, state boards, CBSE. The learning standards for every subjects are there. So what students are expected to meet at the end of the course. One teacher knows this is in the beginning. They plan the whole unit using the learning standards in the backward direction. So when you are doing a backward design, backward planning, you're not going to start just after the plan. You are sitting in the beginning of the teaching month or teaching unit, and you are thinking, okay, what I will see in my students, what kind of changes my teaching will bring in the students as per my course. So suppose you are teaching a course on creativity, you know what kind of projects you will do with different intervals of time to see at the end that students are able to show creativity in those projects. Again, everything is aligned. So nothing is just put up because you have to fill the unit plan, but everything is very intentionally, very thoughtfully placed in the unit plan so that whatever you want to see gets realized in a true sense. Now, assessment. Assessment, again, it's a check of what skills and knowledge you claim as a teacher that you have covered in the classroom have been transferred to the students. So you keep assessments at regular intervals. You keep checking from the students how much they have learned or acquired from what you taught. So
So it also gives a lot of important data to teachers that the teacher claims that the teacher has covered some number of objectives in a week or 2 weeks, but assessment in simple words, it is basically a test of what you taught. So assessment gives you the extent, like the extent to which we have met a goal or milestone. That's why the assessment is the most essential part of backward design, because it guides us and it tells us what is happening. So since teacher has the whole authority of planning, and teacher has the whole leadership to lead the whole classroom towards some learning goals, if there is no assessment, teacher is not going to know what the students are learning. In general, students always nod. They always pretend that yes, I have understood. So if you ask, did you understood? The students will say yes, we have understood. So assessment is actually placing those objectives, learning objectives, which you picked every day of a week or a month, picking questions from those objectives and making an assessment to test how much students are able to respond to what you have taught. Moving on, how does backward design of a course helps the facilitator to teach? Again, facilitator I'm using, facilitator is also a teacher or a coach. How does backward design helps the facilitator? Let's understand. It helps in supporting your students as per their needs for reaching learning goals. So through backward design, a part of backward design also tells you to take assessments, and the assessments are basically, like we understood in the previous slide, helps you understand the extent of understanding among students, and also what teacher claims that has been done in the classroom and what students understands can be done through assessment. But it also tells you important data, that what kind of students do you have? What is the nature of students? What are the challenges they are facing? How can you support them? Then moving on, it helps in keeping focus on the plan and keeping record of what helps and what doesn't. Yeah, so if you have a plan of the whole unit and you're working on it, just imagine that your complete focus, your energy, your time is all engaged to fulfill those objectives. So that way, why I'm saying that, for every single objective, there might be something or the other, a teacher may, another teacher, another colleague, or Google, or another education resource may suggest you, and you may get delusioned about what you planned, and you may change it. But if you have you have confidence about your backward design, you have spent a lot of time on it, a lot of thought on it, you will keep your focus very strong on the plan. And again, this will keep a good record of what you have done, what helped, what didn't. So this way, even future teachers, if they'll refer your plan, it will be helpful for them. Again, we get very limited classroom time with students. A plan helps us in using it efficiently. Now, this is a fact which we all know. Like in the beginning of the year, we may see that we have whole academic year in front of us. We can cover things. Or even in any case, like even in small courses, when we are teaching small courses, we may see there's a week long course. We may feel like there's a week, there are 7 days. But again, when you want to achieve mastery of what you want to see in your learners, you will see that the time is always limited. There's always spillovers. You will get less time. It helps in procuring sufficient resources, because when you plan, you also put down the resources you will use in every class. Again, this is a last point, but this is a very important point. It makes teachers professionally strong. Many of the teachers claim that they can go and teach confidently any day without preparation, but that's actually not very much true, and that gives a very wrong image of teacher profession, that they do not plan. Parts of backward design. So one is alignment.
there should be alignment of all the objectives, learning objectives, assessments in the whole unit plan. Again, there are, as we saw in the previous slides, there are standard outcomes you want to see in the learners. So there's your activities, whatever you're going to teach, should have alignment. Learning objectives and lesson planning. Every day you have got learning objectives, learning objective or multiple learning objectives, and you have a responsibility of lesson planning according to the bigger unit plan you have made. And then you have assessments of what you have taught. So when whatever learning objectives you covered in the daily lesson plans, the assessments, whether you take it after a week or you take it after a month or you take it daily, it's basically testing the learning objective and how much students has acquired. We spoke about assessment in the past, so we'll not spend much time in it. Instructional activities, this basically covers your teaching skills, what you do to teach, what you actually act when you are in front of students, when your class is going on. Again, your backward design also comprises of the resources you will be using or any technologies you will use, so that in the last moment there is no hurry of, okay, what should I use now? You're going on YouTube and researching. Multiple activities are in front of you and you are all confused just before the day of your class. So again, backward design, advanced planning is the key to get control of quality in your classroom. Moving on, tips for better alignment. So just read this. For the first one says, do you know how many guaranteed days, hours, instructional time you will get to run your course? So these are the questions for you. If you could answer them in the message section, I'll be able to see it in the chat box. Do you know how many guaranteed days you get to run your course? How do you balance with course length and guaranteed time? Do you know this right now? Do you know which are the prerequisite skills your students will need to acquire most essential skills of your course? How will you make sure that language of your course makes sense to your students? So if you can just answer the first part. Am I audible? Yes, you are. Okay. So there is silence, so I would assume that we... Is it? People might be thinking. Please respond. Please respond in the chat box. Or the question is not clear? Yeah, the question says, do you know how many guaranteed days, hours, instructional time you will get to run your course? Okay, so if you are running a maths course, do you know how many days or hours you have for sure to run the course? Is that the question? Yeah. Thank you, Sharmila. So if I run a course, let's say I'm teaching science and I might be knowing sometimes, okay, these many days are allotted, these many hours are allotted, but then something comes up and then the problem is ki are nahi ho paya time pe. Right. So Sharvaji, just let me know if I'm going too slow or too fast, or I can modify it from here. Let's take that feedback from participants, I guess. Yeah.
So participants, if you are feeling that I'm going too fast or I'm going too slow, please let me know. Also, you can always interrupt in the... Okay, sure, Pallavi. If you are confused about something, you can also stop me in the middle and I'll be happy to answer that. Okay, sure. So yeah, again, alignment, and basically to learn a back, to do a backward design, first thing you know or you need is how much guaranteed time, days, hours, instruction time you will get to run your course. And then how the first challenge is, how do you balance with course length and guaranteed time? So if you have, if you know that you have 10 days and you have a list of objectives with you, list of teaching objectives with you, you will be able to gauge that, okay, what you can cover in 10 days, and you can pick the most needed objectives which can help you. I mean, this is what happens in teacher's life every time. Like Sharvari added, she may think of some amount of time, but then that always fluctuates because of the functioning of the school you are in or due to government orders. Again, we'll see one of the facts about this. So do you know which of the prerequisite skills your students will need to acquire most essential skills? So this basically means, okay, as a teacher, so I can also switch in Hindi and English if you guys are comfortable with Hindi and English. Just let me know. If some people are like more comfortable with Hindi, I'm free to like use both the languages. Mix karo, Jaffer. ठीक है हाँ. तो दूसरी चीज ये है कि प्री रिक्विजिट स्किल्स जो होती है बच्चे के अंदर, जो आपका लर्नर है, नॉट नेसेसरी बच्चा है, आपका लर्नर शायद एडल्ट भी हो सकता है, तो जो लर्नर के अंदर आपको कुछ भी आपका जो कोर्स का स्किल है वो आपको सिखाना है, तो उससे पहले बच्चे के अंदर प्री रिक्विजिट स्किल तो होना जरूरी है, और उसको आपको चेक करना जरूरी है बैकवर्ड डिजाइन से को बनाने से पहले. Again, ये अगला चीज, थर्ड चीज, how will you make sure that language of your course makes sense to your students' mind? So your learner's mind is in a phase of acquiring language, and your mind, आपका जो मस्तिष्क है, आपका जो मन है, दिमाग है, वो कुछ ज्यादा डेवलप्ड है आपके लर्नर से के कंपेरिजन में. अगर वो छोटा है या फिर उसने आपकी जिस फील्ड का आप सेशन कोर्स डिजाइन कर रहे हो उस फील्ड का उसको कुछ नहीं आता है, तो उसकी लैंग्वेज लिमिटेड रहेगी क्योंकि वो नहीं जानता है आपके कोर्स के बारे में. तो क्या आप उसको कंसिडर कर रहे हो? अगला है, आर ऑल द पार्ट्स ऑफ बैकवर्ड डिजाइन कनेक्टेड? असेसमेंट हो गया, ऑब्जेक्टिव्स हो गए, क्या वो आपस में कनेक्टेड है, वो एक दूसरे के साथ ज्वाइंट है? ऐसा तो नहीं है कि आप असेसमेंट में कुछ और पूछ रहे हो और ऑब्जेक्टिव में कुछ और पढ़ा रहे हो. ये देखिए, तो दरअसल काफी स्टेट रन स्कूल्स, जो बोर्ड, अलग अलग बोर्ड्स हैं, ये हमने देखा कि 150 to 220 वर्किंग डेज मिलते हैं उनको पूरे साल में टू कवर द फॉर्मल सब्जेक्ट्स. नाउ दिस इज अ वेरी इंपॉर्टेंट डेटा फॉर ऑल द टीचर्स. ये हमारे टीचर्स के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट डेटा हो जाता है, क्योंकि वो क्या कवर करेंगे, असेसमेंट किस चीज का लेंगे, वो सब इसी डेटा के ऊपर डिपेंड करता है कि हमें मिलेगा कितना समय, हमें कितने दिन तक 50 मिनट की या 40 मिनट की क्लास मिलेगी. तो जब ये एक बार पता लग जाता है, तो फिर उसको बैकवर्ड डिजाइन में ले डाउन करना, उसको हर दिन क्या पढ़ाना है उसको फिक्स करना आसान हो जाता है. एक एग्जांपल मैंने यहाँ यूज किया था कि अगर आप कॉम्प्लेक्स एडिशन वर्ड प्रॉब्लम्स, थोड़े जटिल तरह के जोड़ने के वर्ड प्रॉब्लम सिखा रहे हो सिक्स ग्रेडर, राइट, ये आपका कोर्स का हिस्सा है कि आप उसको एडिशन वर्ड प्रॉब्लम सिखाइए, तो योर स्टूडेंट्स मस्ट बी रेडी. मतलब जो हम बात कर रहे हैं यहाँ पे मोस्ट एसेंशियल स्किल्स और प्रीरिक्विजिट्स, तो आपके स्टूडेंट को सबसे पहले तो न्यूमेरिक एडिशन आना चाहिए, है ना. मतलब अगर आपका, आप वर्ड प्रॉब्लम सिखाने वाले हो कॉम्प्लेक्स एडिशन की, और अगर न्यूमेरिक एडिशन ही नहीं आता है, देन यू नो कि यार इसको मुझे पहले ये सिखाना पड़ेगा, फिर ही ये सिखा पाऊंगा, नहीं तो वो कुछ समझ में नहीं आने वाला है. अगेन, मीनिंग ऑफ न्यू वोकैबुलरी ऑफ कॉम्प्लेक्स वर्ड प्रॉब्लम, यहाँ पे हम वर्ड प्रॉब्लम बोल रहे हैं,
लेकिन वर्ड प्रॉब्लम्स में भी कई बार नए शब्दों का इस्तेमाल होता है, तो बच्चे क्या क्या हम इसको पहले से सोच सकते हैं कि बच्चा किन वर्ड्स पे कंफ्यूज होगा, शायद कुछ हद तक सोच सकते हैं, तो बैकवर्ड प्लानिंग का ये भी एक हिस्सा हो जाता है। आगे देखें, अगेन इसको मैंने अभी ऑलरेडी बताया कि लैंग्वेज जो है वो अलग अलग तरह के चैलेंजेस क्रिएट करती है लर्नर के लिए, तो क्या हम बैकवर्ड प्लानिंग में उस लैंग्वेज को भी, लैंग्वेज के इशू को भी इंक्लूड कर सकते हैं, क्योंकि वो अगर इंग्लिश में सीख रहा है तो, या फिर और उसकी मदर टंग कन्नड़ा है तो शायद उसके लिए बहुत इशू होगा। लर्निंग ऑब्जेक्टिव एंड लेसन प्लान, तो अगेन आपके इस बारे में हम पहले भी बात कर रहे थे कि लर्निंग ऑब्जेक्टिव्स और लेसन प्लान बनाते समय किन चीजों का ध्यान रखा जाए, कि डेली लर्निंग ऑब्जेक्टिव अलाइंड है कि नहीं अल्टीमेट कोर्स आउटकम के साथ, जो कोर्स में आप आउटकम देखना चाहते हो वो हर दिन आप अचीव कर रहे हो थोड़ा थोड़ा कि नहीं। फॉर लर्नर्स टू अंडरस्टैंड आपकी लर्निंग ऑब्जेक्टिव सिंपल और सरल भाषा में आप यूज कर रहे हो कि नहीं। आपको क्या ये पता है कि आपके सारे पूरे प्लान में, यूनिट प्लान में कौन से ऐसे ऑब्जेक्टिव्स हैं जो इम्पोर्टेंट हैं आपको कवर करना ही है? ये इंफॉर्मेशन भी आपको तब इस्तेमाल में आ सकती है जब आप जैसे वो सिचुएशंस आ जाती हैं कि अरे नहीं टाइम कम है, गवर्नमेंट ने छुट्टी लगा दी है, या एक दिन शॉर्ट हो गई क्लास, हाफ डे हो गया स्कूल का, तो उन केसेस में आपको ये पता होना चाहिए कि यार मेरे इंपॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव क्या हैं जो कि किसी भी हालत में मुझे खत्म करना ही है। क्या आप बच्चे से फीडबैक लेते हैं, बच्चे से आप पूछते हैं अलग लिखित फॉर्म में, या उससे सुनते हैं कि उसको क्या समझ आ रहा है, क्या नहीं आ रहा है, क्या चैलेंजेस आ रहे हैं? अगेन ये फिफ्थ पॉइंट मैंने लिखा है रेशियो, आपका बच्चे क्लास में काम कर रहे हैं या आप बोल रहे हैं टीचर इंस्ट्रक्शन टाइम, तो इन दोनों में से इन दोनों का रेशियो क्या है आपकी क्लास में? क्या आप ज्यादा ज्यादा बोलते जाते हैं पूरी क्लास में, बच्चों को हैंड ऑन प्रैक्टिस टाइम मिलता ही नहीं है, या ये हैंड ऑन प्रैक्टिस टाइम ही करते रहते, पूरे बच्चे हैंड ऑन ही करते रहते हैं, आप न्यू मटेरियल इंट्रोड्यूस ही नहीं कर पाते, तो उसका एक बैलेंस होना जरूरी है कि बच्चों को प्रैक्टिस टाइम भी मिले, हैंड ऑन टाइम भी मिले जिसको हम कहते हैं, और आपका जो न्यू मटेरियल का इंट्रोडक्शन है वो भी जल्दी से हो जाए, तो उसका डिवीजन कैसा है? अगेन कुछ बच्चे जो हैं वो आप पूरे क्लास को जब प्रेजेंट करते हो तब वो कुछ समझ नहीं पाते हैं, तो क्या आपने उनके लिए इंडिविजुअल सपोर्ट का कोई सिस्टम बनाया है कि अपने क्लास में, क्या आप पूरी क्लास को समझाने के बाद क्या इंडिविजुअल बच्चे के पास जाके समझाते हो उन्हें? डिड यू कीप टाइम फॉर इंडिविजुअल सपोर्ट? तो ये मैंने लिखा है डिड यू कीप टाइम, इसका मतलब ये है कि आपने उसको लर्निंग ऑब्जेक्टिव और लेसन प्लान में ही इंक्लूड करना है, कि ये लेसन प्लान के अंदर ही मुझे ये सब करने का समय मिले। और ये कैसे पॉसिबल हो सकता है? बैकवर्ड डिजाइन के थ्रू, क्योंकि आप पहले ही इस चीज को जान चुके हैं कि ये जरूरी चीजें होती हैं क्लासरूम में, तो आप इनको इंक्लूड कर पाओगे। ओके, सो दिस इज अगेन अ एक्टिविटी फॉर यू ऑल, आपको ये तीन सेंटेंसेस पढ़ना है और बताना है कि सही है कि गलत है और क्यों है, जो भी है सही है तो क्यों है, गलत है क्यों है। मैं इनका मीनिंग बताता हूँ। कोर्स हेल्प्स टू फाइंड वीक और स्ट्रॉन्ग लर्नर इन क्लासरूम एंड यू कैन सेट कॉन्सिक्वेंस और रिवॉर्ड देम रिस्पेक्टिवली। बच्चों के जो स्कोर होते हैं असेसमेंट के, वो आपको ये बताते हैं कि कमजोर लर्नर कौन है और मजबूत लर्नर कौन है, और इसके बेसिस पे आप कमजोर लर्नर के लिए एक कोई पनिशमेंट सेट कर सकते हैं, कॉन्सिक्वेंस सेट कर सकते हैं, या फिर स्ट्रॉन्ग लर्नर के लिए आप कुछ रिवॉर्ड सेट कर सकते हैं। तो ये पॉपुलर नोशंस हैं, इनमें से कौन से जो हैं वो सही हैं? बेसिकली आई वॉन्टेड टू से राइट और रॉन्ग, बट सॉरी आई हैव यूज ट्रू एंड फॉल्स, सो प्लीज इन प्लेस ऑफ ट्रू यूज राइट और फॉल्स की जगह पर रॉन्ग। सेकेंड वाला है स्टूडेंट रिस्पॉन्सेज हेल्प्स अस टू अंडरस्टैंड व्हाट स्किल्स और नॉलेज दे हैव एक्वायर्ड। तो असेसमेंट हम पहले जो डिस्कस कर रहे थे कि असेसमेंट हमें ये जानकारी देता है कि बच्चों ने क्या सीखा, और हमने जो सिखाया और हम जिस चीज़ को क्लेम करते हैं एज अ टीचर कि हमने ये सिखाया है, तो असेसमेंट हमको वो डेटा देता है कि बच्चों ने वो सही में सीखा है कि नहीं जो टीचर क्लेम कर रहा है। तो अगेन
स्टूडेंट रिस्पॉन्सेज जो आपने आपने क्विज लिया, टेस्ट लिया, कुछ भी लिया, तो उसमें स्टूडेंट के रिस्पॉन्सेज जो होते हैं वो आपको मदद करते हैं आपको ये जानने के लिए कि बच्चे क्या स्किल्स और नॉलेज जो है वो सीख पाए हैं, एंड और आपको ये भी बताते हैं कि आप अपने प्लान को किस तरह से उनकी समझ के हिसाब से बदल सकते हैं, चेंज लेके आ सकते हैं. थर्ड है बेस्ट असेसमेंट्स आर रिटन असेसमेंट. सबसे बेस्ट असेसमेंट्स वो होते हैं जो लिखित होते हैं. तो इनमें अगेन आपको चैट बॉक्स में रिस्पॉन्सेज देना है कि आप क्या मानते हैं. ओके पल्लवी. तो मेनी ऑफ पीपल हैव. थैंक यू. ओके. थैंक यू अमृता एंड पल्लवी. लेट्स चेक देम आउट. या सो दिस इज राइट. दिस इज रॉन्ग. सो वॉट एवर इज रेड इज रॉन्ग एंड ग्रीन इज राइट. सो स्कोर्स हेल्प्स टू फाइंड वीक और स्ट्रॉन्ग लर्नर इन द क्लासरूम एंड यू कैन सेट कॉन्सिक्वेंस और रिवॉर्ड देम रिस्पेक्टिवली. तो जो वीक है और स्ट्रॉन्ग है ये जानकारी थोड़ी सी एक बच्चे के लिए, लर्नर के लिए बहुत ही प्राइवेट सी इंफॉर्मेशन है. अगर वो उसको वो आपके पास है और आप उसको यूजफुली और प्रोडक्टिवली इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप लर्नर को हेल्प कर पाएंगे. लेकिन इस तरह की प्रैक्टिसेस यू कैन सेट कॉन्सिक्वेंस और रिवॉर्ड सिस्टम, तो वो थोड़ा सा एक बच्चे के लिए एक साइकोलॉजिकली उसको गलत असर पड़ेगा. तो लर्नर एक्चुअली आपको ये माइंडसेट भी बनाना है कि जो लर्निंग है वो ऑनगोइंग है, हम मिस्टेक्स करेंगे और सीखेंगे, तो ये उसमें भी हेल्प करता है कि आप ऐसे सिस्टम ना सेट करें. दूसरा था कि स्टूडेंट्स रिस्पॉन्स हेल्प्स. तो ये राइट है. हाँ, जो आपके स्टूडेंट के रिस्पॉन्सेज होते हैं वो हमको वो रिस्पॉन्स हमको हेल्प करते हैं कि हम यूनिट प्लान को किस तरह से बदल पाएं, तो जिससे कि हम बच्चों को और ज्यादा, लर्नर्स को और ज्यादा अच्छे से सपोर्ट कर पाएंगे. अगेन जो लास्ट है रॉन्ग है. बेस्ट असेसमेंट और रिटन असेसमेंट नहीं. टीचर क्योंकि आप मोस्ट ऑफ द टीचर जो है वो ये जानते हैं कि असेसमेंट जो है वो ओरल भी हो सकते हैं, रिटन भी हो सकते हैं, एक्टिविटी बेस्ड भी हो सकते हैं, एक्सपेरिमेंटेटिव भी हो सकते हैं, या आप उनको बच्चों को सुन सकते हैं, उनसे लिखवा के ले सकते हैं, उनकी एक्टिविटी वो कैसे कर पा रहे हैं पूरी वो देख सकते हैं, एक्सपेरिमेंट पूरा कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं ये हम प्रैक्टिकल में देखते हैं. तो ये गलत मोशन है कि सारे असेसमेंट सिर्फ रिटन असेसमेंट बेस्ट असेसमेंट है. एक बच्चा या एक लर्नर अपने सीखने के विचारों को अगर वो प्रेजेंट करना चाहते हैं तो जरूरी नहीं है वो रिटन में ही प्रेजेंट कर पाएगा, वो ओरल रिटन हर फॉर्म में कर पाएगा. चलिए अगले नोशंस को देखते हैं. ये दो और नोशंस हैं, इस पे भी आप बताइए कि कौन सा राइट है कौन सा रॉन्ग है और रीजन क्या होगा. इसके लिए हम 10 सेकेंड रुकेंगे. तो ये बोल रहे हैं कि असेसमेंट में जो क्वेश्चन दे रहे हो आप, जो क्विज में या एक एग्जाम में आप क्वेश्चन दे रहे हो, वो हमेशा डिफिकल्ट होना चाहिए, बहुत सख्त होना चाहिए स्टूडेंट्स के लिए. और कई बार हम अगर बाहर सिलेबस से बाहर के सवाल पूछते हैं जो कि हमने क्लास में डिस्कस नहीं किए हैं, तो वो एक अच्छा असेसमेंट है, वो एक मजबूत असेसमेंट है. क्या आप इससे अग्री करते हैं, ये सही है या गलत है आपकी नजरिए. अगला है कि आपने कुछ स्टूडेंट रिस्पॉन्सेज देखे बच्चे के असेसमेंट में से, एग्जाम में से, या बच्चे ने फीडबैक दिया आपको और आपको लगता है वो हेल्पफुल नहीं है, तो आप क्या क्या आप उसको इग्नोर कर सकते हैं, ये सही है कि गलत. ओके अमृता एंड आदित्य, लेट्स डिस्कस दिस. थैंक यू. या दिस इज रॉन्ग. असेसमेंट जो होता है वो सिर्फ और सिर्फ आपके बैकवर्ड डिजाइन में जो आपने ऑब्जेक्टिव डाले हैं, जो आपने सिखाए हैं, उन्हीं को टेस्ट करना है मेन मुद्दा. नहीं तो असेसमेंट आपको सही जानकारी नहीं देगा. और आपकी आपने इतना सब प्रिंट किया, आपने क्वेश्चन बनाए, वो आपको तभी हेल्प कर सकता है जब आप उन क्वेश्चन को, उन ऑब्जेक्टिव को असेसमेंट में, एग्जाम में डालते हो जो आपने ऑलरेडी सिखाया है. इवन जो फॉर्मेट है असेसमेंट का, तो जैसे हम लोग मैथ्स पढ़ाते थे
तो हम मैथ्स का असेसमेंट जब लेते थे तो हम इवन बच्चों से असेसमेंट का फॉर्मेट डिस्कस करते थे कि कितना शुरू में किस टाइप के क्वेश्चंस रहेंगे, शॉर्ट आंसर, लॉन्ग आंसर, और उनसे एक मॉक टेस्ट भी हम सॉल्व करवाते थे मेन टेस्ट लेने से पहले। उससे क्या होता है कि बच्चे को शॉक नहीं लगता है और बच्चा जो सीखा है, जो लर्नर ने जो सीखा है आपके लर्निंग ऑब्जेक्टिव में से, उसको वो प्रेजेंट कर पाता है। आप भी इस बात को देख पाते हैं कि आपने जो पढ़ाया था, जिस फॉर्मेट में क्वेश्चन करवाए थे, उसी फॉर्मेट में हमको डेटा मिल रहा है कि नहीं मिल रहा, और वो डेटा कैसा मिल रहा है, पॉजिटिव मिल रहा है, नेगेटिव मिल रहा है, फिर से पढ़ाने की जरूरत है या नहीं है, आगे मूव ऑन कर सकते हैं या सक्सेसफुल रहा वो ऑब्जेक्टिव, ये सब आपको असेसमेंट के थ्रू मिलना चाहिए। और वो तभी मिलेगा जब आप वही पूछें जो आपने सिखाया है, उसी तरह से पूछें जिस तरह से आपने सिखाया है। तो अगर आपने एक्टिविटी बेस्ड कुछ एक्टिव ऑब्जेक्टिव सिखाया है, फॉर एग्जाम्पल आपने लकड़ियों के थ्रू एडिशन करना सिखाया है लेकिन नंबर फॉर्म में नहीं कराया या वर्ड फॉर्म में नहीं कराया और वो आपकी प्लान में था नहीं, तो आप उसको जब टेस्ट करेंगे तो आप लकड़ी के फॉर्म में ही करिए। मेरे कहने का वो मकसद है कि आप एकदम से जिस वे में आपने पढ़ाया है और जिस वे में आप एग्जाम लेने वाले हैं, टेस्ट लेने वाले हैं, वो नहीं बदलना चाहिए। अगेन, कई बार टीचर्स बोलते हैं कि हमें हायर ऑर्डर थॉट्स क्वेश्चन या हायर ऑर्डर थिंकिंग क्वेश्चन रखना है या कुछ बोनस क्वेश्चन रखना है। डेफिनेटली आप रख सकते हैं बच्चों को पुश करने के लिए, लर्नर्स को पुश करने के लिए, लेकिन आप उसके पॉइंट या ग्रेड ना रखें, क्योंकि अगेन बच्चा फिर उस तरह से उसको सोचता है कि अच्छा इसमें मेरे पॉइंट कट हो जाएंगे या ग्रेड नहीं मिलेंगे। तो आप उसको न्यूट्रल रख सकते हैं जिससे बच्चा उसको अटेम्प्ट भी करे, आपको वो डेटा मिल जाए कि बच्चा कितना अपनी थिंकिंग को पुश कर सकता है। अगेन, जो फीडबैक आपको लग रहा है कि बच्चे के कुछ क्लास में ऐसे रिस्पॉन्स आए हैं जो आपको कुछ भी नहीं बताते और आपकी प्लानिंग में आपको हेल्प नहीं करेंगे, तो आप एज अ टीचर उसको बेटर समझते हैं, जानते हैं, आप उसको इग्नोर कर सकते हैं। इंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज, हाउ डू यू प्लान टू टीच एन ऑब्जेक्टिव टू स्टूडेंट विद इन द होल ड्यूरेशन यू हैव? Do you have your concepts clear before you teach the same concept? Did you place check for understanding at right points? ठीक है, तो जब आपको पढ़ाने का टाइम आ जाएगा, पढ़ाने का पूरा काम है कि आपकी पढ़ाने की स्किल कितनी अच्छी है, आप सवाल कैसे पूछते हैं, आप नए टॉपिक्स को कैसे इंट्रोड्यूस करते हैं, सिखाते हैं, ये सब इंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज का हिस्सा है। तो और ये इंस्ट्रक्शन एक्टिविटीज आप बेहतर इसमें ऐसे बन सकते हैं कि आपके पास समय कितना है एक पीरियड में और आप उस पीरियड में कितना ऑब्जेक्टिव कवर कर सकते हैं और बच्चों को कितना सरलता से उसको समझ में आएगा। तो ये तभी पॉसिबल हो सकता है जब आपका खुद का कॉन्सेप्ट क्लियर हो, जो आप सिखाने वाले हो एज अ लर्नर, आपके कॉन्सेप्ट बहुत स्ट्रांग होना चाहिए, आप क्या सिखाने वाले हो, आपकी प्रैक्टिस होनी चाहिए कि आप क्या सिखाओगे, उसको कैसे बोलोगे, इवन बहुत माइन्यूट प्लानिंग कि आप कब क्या बोलने वाले हो, क्या बच्चे से क्या रिस्पॉन्सेज आएंगे, कौन से रिस्पॉन्सेस सही होंगे, कौन से गलत होंगे, लर्नर आपको सरलता से समझ पा रहा है आप जो कहना चाह रहे हो, आपकी लैंग्वेज उसको एलियन नहीं लग रही है, तो ये इंस्ट्रक्शनल एक्टिविटीज तभी स्ट्रॉन्ग होती हैं। चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग को हम CFU भी कहते हैं। चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग हम छोटी छोटी जगहों पर डाल सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, मैं अगर अभी आपसे पूछूं, तो अगर मैं आपसे पूछूं कि वो पांच चीजें क्या हैं जो बैकवर्ड डिजाइन को सपोर्ट करती है, कौन से पांच हिस्से हैं, व्हाट आर द फाइव पार्ट्स ऑफ बैकवर्ड डिजाइन, तो मैं ये पूछ रहा हूँ अभी इस स्लाइड पे, राइट? अभी मैं 19 स्लाइड पे पूछ रहा हूँ, इसको मैंने कहीं इंट्रोड्यूस किया था, ये मैंने यहाँ इंट्रोड्यूस किया था, पार्ट्स ऑफ बैकवर्ड डिजाइन, फाइव डिफरेंट पार्ट्स ऑफ बैकवर्ड डिजाइन, राइट? तो अगर मैं इसको थोड़ा पढ़ाने के बाद फिर से पूछ रहा हूँ आपसे, तो मैं आपकी अंडरस्टैंडिंग चेक करना चाह रहा हूँ कि आपने अभी तक जो है कितना समझा है। तो आप ही अपने क्लास में, आप ही अपने इंस्ट्रक्शन में इस चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग को प्लेस कर सकते हो, इसको रख सकते हो, जिससे आपको ये समझ में आए कि बच्चा समझ रहा है कि नहीं समझ रहा, लर्नर जो है वो आपको समझ पा रहा है कि नहीं पा रहा है। और आपका पूरा मकसद यही होना चाहिए कि लर्नर जो समझ पा रहा है। तो अगर आप भी नहीं सब जवाब दे पाए इसके, तो एज अ फैसिलिटेटर, एज अ टीचर, मुझे थोड़ा और चिंतन और थोड़ा रिफ्लेक्शन करना पड़ेगा कि मैं कैसे इसको और बेहतर बना सकता था कि आप इसको जवाब दे पाते यहाँ पे अगर नहीं पूछा। मूविंग अहेड, अच्छा आप लोग डाउट्स पूछ सकते हैं बिल्कुल मुझे रोक कर।
ओके ये अगली अगली चीज पे है. डिड यू टीच न्यू वोकैबुलरी एक्सप्लिसिटली? तो आपने देखा होगा कि मैंने जब ये प्रेजेंटेशन शुरू किया था मैंने वोकैबुलरी कवर करी थी थोड़ी सी जो मैं इस सेशन में कवर करने वाला था, जैसे असेसमेंट क्या होता है, लर्निंग स्टैंडर्ड्स क्या होते हैं, बैकवर्ड डिजाइन क्या होते हैं, प्लान. तो ये शब्द जो है ये शायद आपके लिए नए होंगे क्योंकि आप अभी कोई दूसरे सेशन से आ रहे हैं या आपने कुछ और इन इन शब्दों को यूज नहीं किया है. तो मैंने भी जिस तरह से ये कंडीशन शायद किसी नए लर्नर की होगी, मेरी भी वही कंडीशन थी जब मैं ये सीख रहा था कि बैकवर्ड डिजाइनिंग क्या है. और तो क्या आप इन नए शब्दों को बहुत क्लियर वे में अपनी इंस्ट्रक्शन की शुरुआत में समझाते हैं कि नहीं समझाते हैं? ये एक हिस्सा हो जाता है. और इसको भी आप बैकवर्ड डिजाइन में पुट ऑन कर सकते हैं. जब आप प्लान बनाए तो उसमें जब कॉलम्स बनाते हैं तो एक कॉलम न्यू वोकैबुलरी का बना के आप रखिए कि अच्छा ये इस दिन आप क्या नई वोकैबुलरी इंट्रोड्यूस करेंगे. आगे देखते हैं. डू यू हैव अ गुड जजमेंट ऑफ लर्नर्स पेस ऑफ वर्किंग? अभी जैसे मुझे मैंने बीच में भी सवाल किया था कि क्या मैं स्लो चलूं या फास्ट चलूं, आपको कैसे समझ में आ रहा है, राइट? अगर मैं वो सवाल नहीं करता तो मुझे शायद ये नहीं पता चलता कि मैं थोड़ा फास्ट जा रहा हूँ क्योंकि मैं अपने पेस में हूँ. तो और मैं क्योंकि मैंने डिजाइन किया है ये सेशन तो शायद मेरे लिए ज्यादा क्लियर है, राइट? तो सेम होता है जब आप टीचर बनते हैं. तो आप जब प्लानिंग के बाद क्लास में जाते हैं तो आपका प्लान है तो आप लर्नर्स के सामने शायद थोड़ा फास्ट जाएंगे या हो सकता है स्लो जा रहे हो और लर्नर्स थोड़ा बोर हो रहे हैं. तो आप ये गुड जजमेंट कैसे बनाएंगे? आप बच्चों से पूछ सकते हैं, आप लर्नर से पूछ सकते हैं कि क्या मैं तेज कर रहा हूँ या स्लो कर रहा हूँ या मुझे कुछ चेंज करना है तो कैसे करूँ. अगेन क्लियर इंस्ट्रक्शंस टू स्टूडेंट्स एट राइट जंक्शन व्हाइल गाइडिंग देयर लर्निंग. तो कई बार लर्नर्स जैसे छोटे लर्नर्स होते हैं, बच्चे होते हैं छोटे, उनको बहुत सारे इंस्ट्रक्शंस चाहिए रहते हैं कि बैग खोलिए, अब ये किताब निकालिए, आपको रेडी होना है, जब मैं बोलूँ किताब बंद कीजिए तो किताब बंद कीजिए. तो ये क्लियर इंस्ट्रक्शंस को ना आपको एक ट्रेडिशन की तरह सेट करना होगा अपनी क्लास में कि आप जब भी कुछ स्पेसिफिक सिग्नल देते हैं तो बच्चे उन इंस्ट्रक्शंस को समझते हैं. फॉर एग्जांपल आप बोल रहे हो आप एक टेस्ट लेना चाहते हो, ओरल टेस्ट लेना चाहते हो, आपने जो भी समझा है अभी हमने कवर किया था चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग. तो अगर आप ये चाहते हो कि आप चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग लो क्लास में और बच्चों को चाहते हो कि अपनी नोटबुक बंद करें तो कुछ तो ऐसा सिग्नल हो या क्लैप हो या कुछ हो जिससे बच्चे अपनी एक नोटबुक बंद करें और आप जो है चेक फॉर अंडरस्टैंडिंग ले पाए. तो अगेन ये जो ट्रेडिशंस होते हैं ये बच्चों के लिए क्लास में आना, क्लास में काम करना आसान बनाते हैं क्योंकि उनको पता है कि इस लैंग्वेज पे क्या रिएक्ट करना है और किस इंस्ट्रक्शन पे क्या करना है. रिसोर्सेज, अगेन रिसोर्सेज मतलब जो रिसोर्सेज हम कह सकते हैं कि किताबें या कुछ एक्टिविटी करना है तो उसके मटेरियल्स वगैरह, तो उनको प्लान करने का सबसे सही तरीका क्या होता है? उनके कुछ पॉइंट्स मैंने यहाँ लिखे हैं. आर योर रिसोर्सेज टेस्टेड बाय अदर टीचर्स? आर दे फाउंड इफेक्टिव इन टीचिंग योर कोर्स ऑब्जेक्टिव्स? और आर दे जस्ट फिलिंग अप टाइम बाय एंटरटेनिंग स्टूडेंट्स? तो जो रिसोर्सेज या एक्टिविटी आपने चुने हैं क्या वो ऑलरेडी कुछ टीचर्स ने टेस्ट किए हुए हैं? क्या वो बच्चों को ऑब्जेक्टिव सिखाने में मददगार साबित हुए हैं पहले? ये सवाल आपको रिसोर्सेज से करना है. और कई बार जैसे आप कुछ नया बना रहे हैं, आप पूरा रिसोर्स नया बना रहे हैं, आप एक्टिविटी नहीं बना रहे हैं, आपकी अपनी एक्टिविटी, तो उसको भी आपको एक छोटे ग्रुप में पहले टेस्ट करना है फिर उसको बड़े ग्रुप में इम्प्लीमेंट करना है. क्योंकि कई बार हम ये देखते हैं कि यार बच्चे खेल रहे हैं और हंस रहे हैं और खुश हैं तो हम ये सोचते हैं कि जो हमारी एक्टिविटी थी वो सक्सेसफुल होगी. नहीं, वो एंटरटेनिंग रही होगी बच्चों के लिए सक्सेसफुली, लेकिन शायद उसमें जो आपके ऑब्जेक्टिव थे, जो आपके कोर्स के ऑब्जेक्टिव थे, वो शायद कवर ना हुए. तो ये आपको बहुत अच्छे से ध्यान देना है कि अगर आपका कोर्स का ऑब्जेक्टिव एडिशन है या सब्ट्रैक्शन है फॉर एग्जाम्पल, तो आप एक्टिविटी वो चुन रहे हो जिसमें ज्यादा एडिशन और सब्ट्रैक्शन को बच्चे कर पाए, देख पाए कॉन्क्रीटली. रेदर देन आप उनसे बोल रहे हो चलिए कलर भरिए आप स्टिक्स में, चलिए आप अब इसको इस पर पेस्ट कीजिए. आई मीन उन एक्टिविटीज को भी और रिसोर्सेज को भी हम बहुत सिंपल बना सकते हैं
अगर हमें ये पता है कोर्स ऑब्जेक्टिव क्या है, अगेन इसके बारे में मैंने आपको बताया, क्योंकि अगेन हम ये टाइम के जो कॉन्सेप्ट है इसको ना भूलें, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है पढ़ाने में, लाइक टीचिंग में टाइम का सबसे वैल्यू ज्यादा है। तो अगर आप कोई ऐसी एक्टिविटी यूज कर रहे हैं जो बहुत ही ज्यादा केओटिक होने वाली है, बच्चे खड़े होकर भागेंगे कूदेंगे खेलेंगे और आपका लर्निंग ऑब्जेक्टिव नहीं हो पाएगा, तो आप उसमें बहुत सारा समय बर्बाद कर देंगे। और ये मैं पर्सनली डील कर चुका हूँ, मतलब कई बार मैंने अपने मन से एक्टिविटीज ऐसी ली जो कि अपनी पर्सनल क्रिएटिविटी से मैंने सोचा था कि यार ये सक्सेसफुल होंगी, लेकिन मैं क्लास में जब गया तो और जब मैंने इम्प्लीमेंट किया तो पूरा क्लास पूरा 60 मिनट का पूरा ब्लॉक उसमें ही चला गया और मैं कुछ जो पढ़ाने वाला था जो उस दिन का ऑब्जेक्टिव था वो मेरा मिस हो गया। अगेन वो एक दिन मेरा टाइम एक दिन जो है मेरी प्लानिंग का चला गया। अगेन ये रिसोर्सेज इजीली अवेलेबल है क्या, बच्चे अफोर्ड कर सकते हो उसे क्या, वो आसपास मिलने वाली चीजों से आप सिखा सकते हो क्या, क्या बच्चे आपकी एक्टिविटी को देखने वाले हैं या खुद हैंड्स ऑन करने वाले हैं। अगेन ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है खुद के लिए आपके लिए जब आप बैकवर्ड डिजाइन करें। अभी हम छोटी सी एक वीडियो देखेंगे, इसमें हम ये कवर कर रहे हैं कि बैकवर्ड डिजाइन बैकवर्ड प्लानिंग क्या होता है। What is backward design and alignment? Alignment and backward design are instructional strategies paramount for successful course design. An alignment is a condition in which all the counterparts within a group or relationship work together. Think of gears that turn together to cause the minute hand to move on a clock. All the pieces must interlock in order for the clock to keep time. In course design, there are five counterparts that must be aligned to ensure student success. They are learning objectives, assessments, instructional activities, resources, and course technology. The way these five counterparts work together is referred to as alignment. The instructional strategy called backward design stipulates the order of the alignment. Backward design focuses on what students need to learn rather than what we want to teach. If you start at the end goal, meaning you start with what students should know and work backward, you are sure that your students finish your course with an understanding of what is most important for them to learn. Once course objectives are established, you must next decide on how you want to assess the student's ability to successfully complete the objective. In order for the objective and the assessment to be aligned, they must work together. For instance, if the objective is for the learner to be able to demonstrate the ability to make a flaky pie crust, but the assessment is a multiple choice test, the objective is not aligned with the assessment. Again, working backwards, the third counterpart of an alignment map is the instructional activities that prepare the student to achieve success on the assessment. Using our pie crust example, aligned activities would be for students to weigh ingredients, roll pie dough, etc. Because it would not prepare the student to achieve the assessment, a misaligned activity for this particular objective would be to read an article on the history of pies. Still working backwards, the fourth step in our backwards alignment map is to provide resources that will help the student do the instructional activities. For instance, in order for a student to make a flaky तो मतलब ये बेसिकली वीडियो समराइज करता है सारे कॉन्सेप्ट को जो हमने पांच पार्ट्स देखे बैकवर्ड प्लानिंग के। तो ये लिंक इसमें अटैच है, अगर आप इसको स्लोली देखना चाहें बार बार रिपीटेटिवली देखना चाहें तो सिंपल वे में समझा रहे हैं। अगेन ये चार इंस्टेंसेस हैं, यू कैन कॉल देम ए बी सी डी। अगेन ए बी ए B, C and D. आप इनमें से क्या कहेंगे, मतलब थोड़ा सा अभी हम टुवर्ड्स द एंड है इस सेशन के, तो आप बताइए कि आप इनमें से कौन सा बैकवर्ड डिजाइन आपको लगता है। मैं इसको रीड कर सकता हूँ, ए रीड कर रहा हूँ,
आप एक क्लियर गोल सेट करते हो, उसको ब्रेक डाउन करते हो छोटे गोल्स में और छोटे छोटे एक्शंस में, आपकी उसमें टाइमलाइन बनाते हो, आप एक पूरा प्लान बनाते हो कि पहले दिन क्या होगा, अगले दिन क्या होगा, आखिरी दिन क्या होगा। बी है, आप एक पहले तो आपको करना क्या है, आपका विजन क्या है, आपको आप क्या पाना चाहते हैं अपने पूरे कोर्स से, वो आप उसको बहुत डिटेल वे में लिखते हैं। फिर आप जैसे जैसे आगे बढ़ते जाते हैं पढ़ाने की ओर, आप फिगर आउट करते हैं कि आपको क्या पढ़ाना चाहिए, ये बी बोलता है। सी है, आप टू डू लिस्ट बनाते हो, एक लिस्ट बनाते हो अपनी, उसको लंबा करते जाते हो, उसमें चीजें ऐड करते जाते हो कि ये भी सिखाएंगे, ये भी सिखाएंगे, ये ए बी सी सब चीजें सिखाना चाहते हो आप, और वो उस तरह से आप प्लान करते हो। या फिर यू थिंक अबाउट प्रेजेंट वेरी स्पेसिफिकली, यू टेक टाइम टू थिंक अबाउट द फ्यूचर टास्क, यू डू नॉट स्पेंड टू मच टाइम प्लानिंग एंड विजनिंग। मतलब आप जो करना चाहते हो आप प्रेजेंट में करना चाहते हो, क्लास में भी आप फ्यूचर के बारे में सोचते हैं, लेकिन आप ज्यादा टाइम स्पेंड नहीं करना चाहते फ्यूचर में, टाइम प्लानिंग या विजनिंग में। तो इनमें से आप किसको, ए बी सी या डी, किसको आप बैकवर्ड डिजाइन कहेंगे? थैंक यू अमृता। या सो दिस इज बैकवर्ड डिजाइन वेयर यू सेट अ क्लियर गोल, द फाइनल गोल, आप ब्रेक डाउन करते हो उस गोल को एक्शन के फॉर्म में, स्पेसिफिक टाइमलाइन के फॉर्म में, जितना टाइमलाइन आपके पास अवेलेबल है, और फिर हम आगे बढ़ते हैं अपने आगे देखेंगे। सो वी हैव कम टुवर्ड्स द एंड एंड वी हैव गॉट लास्ट 10 मिनट्स इन दिस सेशन। इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस यू कैन नाउ आस्क मी इन द चैट बॉक्स और यू कैन ओरली आस्क मी। लाइक सो आई हैव सेट अप दिस चेकअप टास्क so that I can understand कि आपने क्या सीखा आज। आप मुझे अगर इन इस चीज को नोट कर लें, मुझे बैकवर्ड प्लानिंग क्या होता है, आपको एज अ टीचर क्या प्लान करते हैं, आपको क्या लगता है कि प्लानिंग करना क्यों जरूरी है, और एक अगर आप छोटा सा मुझे ये समझा पाए कि आप आगे क्या कोर्स करेंगे और उसको प्लान कैसे करेंगे, उसकी प्लानिंग कैसे करेंगे, बैकवर्ड प्लानिंग कैसे करेंगे, प्लीज मुझे शेयर कीजिए। आप ईमेल आईडी भी मेरी नोट कर सकते हैं, कभी भी कोई भी आपको डाउट्स हैं, कुछ क्वेश्चन है, आपको समझना है, बात करना है, तो आप मुझे लिखिए mohammad.jaffer@answer.in। यस, अभी आई विल वेट फॉर पीपल टू डिस्कस व्हाट दे लर्न इन टुडेज क्लास दिस सेशन। If you have some thoughts, कोई doubts हैं आपके आपके मन में, कुछ questions हैं मुझसे पूछना है आपको, तो हम cover कर सकते हैं। Sorry, time के constraint की वजह से मुझे थोड़ा fast जाना पड़ा। Yeah, if you can ask questions according to your work area, आपका कैसा work force है, आप क्या काम करते हैं, उससे रिलेटेड कुछ पूछेंगे तो मैं शायद आपको हेल्प कर पाऊंगा, और वो हम सबके लिए लर्निंग होगी एक इम्पोर्टेंट। अमृता, आदित्य, आप लोग, सिद्धि, शर्वरी, आप लोग हैं, अगर कुछ सवाल हो sorry, I just got a call. Jaffer. Yeah, Sherwin. So sorry. Actually, I got a quick call, so I had to take that up. Okay. Is it done? Yeah. Like, if participants have any questions or.
Yeah, so I have got like 7 more minutes. I think Amruta has posted something. Thank you, Amruta. Okay. Sharvari, please, you can go ahead with your call. Do you need to stop this video call for your call? No, I'm done. Okay. Thank you, Sharvari. Huh. Content-wise, I will design lesson plan, will include predefined objectives, activities, and assessments, also draft according to them. Sure, Amruta. If you could also share them with me, I would also get a sense of your work, and I would also get to learn a lot. Yeah, we have got 5 more minutes. Aditya, Siddhi, please feel free to share. Yeah, preschool Amruta requires like a lot of detailing. Yeah. Which all subjects do you teach? Yeah, thank you, Aditya. Thank you for being here. Thanks a lot, Jafar, for this session. Yeah. I'm pretty sure participants must have found it really engaging, and I think it was very important topic when they want to design curriculum. Although many participants could not join because there was a simultaneous session happening, but the thing is, this particular session is open to all, and they can also view it later. And if we require your help in mentoring, shall we call you sometime if you can open few slots for mentoring? Definitely, Sharvari, we can figure that out. Okay. I can make myself available. Great. Thanks a lot, Jafar. Take care. Thank you, Sharvari. Thank you, everybody, for joining. Thank you, everyone. Take care. Bye.